या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन आला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक बार फिर मैं दुरूद शरीफ वजीफ़ा ऑनलाइन में हाजिर हूँ और दुरूद शरीफ वजीफ़ा ऑनलाइन चैनल के मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन और नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खुश होंगे, खैर आफियत से होंगे, अपने घरों में आबाद होंगे और अल्लाह तबारक तआला हम सबको अपने फजल करम के साए में रखें। आमीन सुम्मा आमीन। और जो कोई मेरे बहन भाई किसी परेशानी में मुब्तला हैं, अल्लाह तबारक तआला उनकी परेशानियों को ख़त्म करें। आमीन सुम्मा आमीन। और जिस किसी बहन भाई के दिल में कोई भी दिली जायज़ हाजत है, अल्लाह तबारक तआला उनकी जायज़ हाजतों को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, आज मैं आपको बताऊँगी एक अमल। इस अमल से खांसी का रूहानी इलाज बताऊँगी मैं आपको। ये इलाज भी रूहानी इलाज बताऊंगी, मगर जो अमल मैं आपको बताऊंगी इस अमल से होगा रूहानी इलाज। यानी जिन लोगों को खांसी है, जो मेरे बहन भाई खांसी के मर्ज़ में मुब्तला हैं, और चाहे वो खांसी पुरानी से पुरानी क्यों ना हो, कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, और खांसी की वजह से उनको तकलीफ़ हो रही है बहुत ज़्यादा, खांसी उनकी ख़त्म नहीं हो रही, उन्होंने खांसी के लिए कई इलाज करा लिए, कई नुस्खे आजमा लिए, डॉक्टर हकीमों से दवाइयाँ ले ली, मगर खांसी में फ़र्क नहीं आ रहा, खांसी उनकी ख़त्म नहीं हो रही, तो वो मेरी बहन भाई जो है कि अब बिल्कुल भी नहीं घबराएं, क्योंकि इस अमल से खांसी का रूहानी इलाज है। इस अमल से रूहानी इलाज होता है और ये अमल ऐसा है कि इससे खांसी आपकी वाकई ही ख़त्म हो जाएगी। अगर यकीन नहीं है तो आप लोग अमल को आजमा के देख सकते हैं, जो अमल मैं आपको बताऊंगी। मगर अमल बताने से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और परेशान होने की, अपने मसलों से घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस दुरूद शरीफ वजीफ़ा ऑनलाइन चैनल को सब्सक्राइब करें। हर मसले का हल दुरूद शरीफ वजीफ़ा ऑनलाइन में जो वीडियोज़ होती हैं, आपके हर मसले का हल इन वीडियोज़ में आपको मिल जाएगा। मगर सिर्फ दुरूद शरीफ वजीफ़ा ऑनलाइन चैनल पे जो भी वीडियोज़ हैं, वो आपके मसलों और परेशानियों के हल के लिए उन वीडियोज़ में वजीफ़ा होता है। इसलिए अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, बस सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें, अपने मसलों का हल ढूंढें। तो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ रूहानी इलाज। एक ऐसा अमल अब आपको बताऊंगी जिससे खांसी का रूहानी इलाज आपको मिल जाएगा। और ये ऐसा रूहानी इलाज है कि इससे आपको दोबारा भी खांसी नहीं होगी। खांसी तो आपकी ख़त्म होगी इस इलाज से, मगर इंशाल्लाह मेरा इतना अकीदा है अल्लाह के ज़िक्र पे कि खांसी आपको दोबारा नहीं होगी, खांसी की आपको दोबारा शिकायत नहीं होगी। ये इतना बेहतरीन इलाज मैं आपको बताऊँगी। आपको क्या करना है, आपको किशमिश के 40 दाने लेने हैं, ठीक है। किशमिश के 40 दाने ले लें। अब आप किशमिश की तादाद को बढ़ा दें, दुगनी भी कर सकते हैं तो कोई मसला नहीं है, 40 से ज़्यादा भी करते हैं कोई मसला नहीं है। और 3 अदद बादाम लें, ठीक है। 40 दाने किशमिश के लें, 3 अदद बादाम लें, उन पर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ दें। कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ दें, पर 11 मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है और दुरूद शरीफ पढ़ के दम करना है और फिर वो आपको खा लेने हैं। किशमिश के दाने और बादाम के दाने वो आप दम करके 11 मरतबा दम करके उसे खा लें। अच्छा, खाने के 2 घंटे बाद तक आप पानी नहीं पिए, पानी नहीं पीना। कुछ और खाना तो दूर की बात, आपको पानी भी नहीं पीना 2 घंटे तक। इंशाल्लाह आपको खांसी में आराम मिल जाएगा, बल्कि आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। और बाज़ लोगों को ये होता है, खांसी होती है तो उनको बलगम भी आ रहा होता है, तो मज़ीद बलगम भी नहीं आएगा, बलगम भी आपका रुक जाएगा। खांसी तो ख़त्म होगी, बलगम भी आपका मज़ीद नहीं निकलेगा। तो इस अमल से आपको बहुत फ़ायदा होगा, खांसी आपकी ख़त्म हो जाएगी। और आप चाहें तो मैंने कहा ना, किशमिश के दाने बढ़ा सकते हैं। अच्छा, बच्चे हैं, अगर बच्चों को खांसी है तो आप फिर किशमिश की तादाद को नहीं बढ़ाइएगा। किशमिश के दाने फिर आप बच्चों के लिए, जो अगर बच्चों को देंगे तो फिर बच्चों के हिसाब से किशमिश के दाने कम रखिएगा, 40 नहीं होने चाहिए। हाँ, बड़े हों तो फिर बड़ों के लिए 40 दाने हों किशमिश के, या 40 से ज़्यादा भी है, मगर बच्चों के लिए जो किशमिश की तादाद है वो कम कर दें। और ताहसूल इस इलाज को जारी रखें। मतलब ये नहीं कि आपने 4-5 दिन कर लिया, थोड़ा फ़र्क आ गया तो आप 4-5 दिन के बाद इस इलाज को रोक दें, 6-7 दिन में फ़र्क आ गया तो रोक दें। नहीं, भले थोड़ा सा फ़र्क भी आ जाए, मगर आप इस इलाज को जारी रखें। कम से कम भले आपका फ़र्क आता जाए, आप 12, 15, 20 दिन तो इस अमल को करें।
इंशाल्लाह, ताकि फिर मेरा अकीदा है कि दोबारा आपको खांसी की प्रॉब्लम नहीं होगी, दोबारा बलगम नहीं आएगा और खांसी में भी आपको इतना आराम मिल जाएगा कि आपको दोबारा से खांसी नहीं होगी। क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा हो जाता है ना कि खांसी दोबारा से हो जाती है, तो इसलिए मैंने कहा इस इलाज को जारी रखें। तो आप लोग मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना।